जय गौ माता, जय द्वारकाधीश। जय द्वारकाधीश। राधे राधे। जोई शकाय छे राधे राधे। अन्न क्षेत्र में बटुक भोजन में अत्यारे कढ़ी खीचड़ी एवं बटेटाનું શાક છે। कोईपण दाताश्रीने अहींया सेवा करवानी इच्छा होय, अन्न क्षेत्र देवानी इच्छा होय, राधे राधे गौशाळाનો संपर्क करी शकाय छे। दररोज अहींया 60 થી 70 बाळको बटुक भोजन पामे छे। जय गौ माता, जय द्वारकाधीश। आ संस्था मोरबी रोड पर जामनगर बायपास बेड़ी चौकड़ी पास आवेली है। कोईपण दाताश्री ने अहींया अन्न क्षेत्र देवानी इच्छा होय, राधे राधे गौशाळाનો संपर्क करी शकाय छे। जय गौ माता, जय द्वारकाधीश।